Do you want to know? Hello, good evening, students. So today we are going to start our seventh lesson, that is alternating current. So already you have heard DC current, about DC current and AC current. So we have so far considered direct current, yeah, we can say DC sources, and circuits with DC sources. So these circuits do not change direction with time, means DC current do not change direction with time, but voltage and currents that vary with time are very common. Okay, the electric mains supply in our homes and office, we can say in a voltage, homes and office, in a voltage that varies like a sine function with time, means its magnitude vary with time. So such a voltage is called alternating voltage, yeah, we can say alternating current. Okay, circuit driven by it in a circuit is called alternating current, means from alternating source we are driving the alternating current, that is known as alternating current. And alternating voltage change with time, similarly alternating current will also change with time. So today most of the electrical appliances that are required AC voltage, that required AC voltage means AC current. Okay, because most of the electrical energy sold by power companies is transmitted and distributed as alternating current, okay, giving preference to use of AC voltages over DC voltages. That voltage can be easily and efficiently, we can say, transmitted from one point to another by the means of transformer, means by use of step up and step down transformer. After this we will study, at the end of this chapter we will study. So AC circuits, actually circuit exhibits, yeah, we can say, so characteristics which are exploited in many devices of daily use. For example, we tune with our radio to a favorite stations, so we are taking advantage of special properties of AC circuits. Okay, so one of mainly that you will study in this chapter. Let's come to the topic, that is AC alternating current. So alternating word is very confusing for the students, that AC means alternating current, AC voltage and AC current, alternating voltage and alternating current. So alternating voltage means voltage changes with respect to time. So voltage and current that are changing with respect to time, alternatively they are changing. But if we will talk about the direct current, then direct current frequency remain constant. So direct, this is the direct current variation with respect to time, and this is the variation of alternating voltage or alternating current with respect to time, we can say. So again we will say this, alternating AC voltage and AC current, what is this? So AC means alternating current voltage and alternating current, it is just this name is given by the scientist, that name only given for the this chapter, alternating current. So this is now a known name for this AC voltage and AC current. So now we will discuss this. AC voltage applied to a resistor, means we are applying AC voltage. You can see this is a AC voltage given to this resistor, and this is a purely resistor, we can say, okay, purely resistive circuit. So whenever this voltage is given to this resistor, then what will happen? There is a potential drop across this resistor. So by applying the Kirchhoff's loop rule, we can discuss this, that this voltage is given, that is we can say V is equal to Vm sin omega t. Already we have discussed that we are giving sinusoidal wave, means is DC this alternating current voltage with respect to time, this we are giving to this source, alternating voltage we are giving. It means then what will happen? So when this alternating voltage is given to the circuit, that is you have studied in 11th standard, that is V is equal to Vm sin omega t, where Vm is the maximum value of the voltage. Like this is a voltage, so this is the maximum value of the voltage, maximum value, okay. So this is the voltage graph with respect to time, your potential graph with respect to time. So this is the maximum value, this indicate maximum value. So V is equal to Vm sin omega t. So what, why we are taking here sin? Because this, when we are giving input, then what is happening, this is moving like a sinusoidal wave. So this, we will substitute the value of sine 0, this is 0, sine 90, sine 1, okay, sine again 0, sine 180 0, then sine 270, sine 360, this way. That's why we have given name sinusoidal. So V is equal to Vm sin omega t, okay. So on applying Kirchhoff's loop rule,
means the potential you have given that will be dropped across the circuit. So that is total potential is equal to zero. Means jitni aapne voltage di utni yahan pe utilize hogi. Isme potential drop ho gaya. Isme potential is resistor ke across drop ho gaya. To aapne kya likha yahan pe? Vm sin omega t is equal to IR. Means jitni voltage ye di uski utni drop hogi. To this minus this is equal to zero. Means Vm sin omega t is equal to IR. Clear? Vm sin omega t is equal to IR हम लिख सकते हैं. देखिए ये भी वोल्टेज है V that is across this V this is given from the source and IR dropped at this across the resistor. अब सबसे मेन बात इसमें करना क्या है, मीन्स जब रजिस्टर में वोल्टेज देंगे तो वो इस फॉर्म की वोल्टेज देंगे और जो हमें मिलेगा करंट मिलेगा तो वो भी इस फॉर्म में अगर आएगा ठीक है तो हम बोलेंगे वो इन फेज है, अगर नहीं आएगा तो आउट ऑफ फेज है. तो हम डिस्कस करेंगे उसको भी ठीक है. तो हमने ये वोल्टेज दी और किरचॉफ लूप रूल हमने अप्लाई किया तो यहाँ पे लिख दिया वी एम साइन ओमेगा टी इज इक्वल टू आई आर. ठीक है, वी एम साइन ओमेगा टी इज इक्वल टू आई आर. सो आई इज इक्वल टू वी एम बाई आर साइन ओमेगा टी. अब वोल्टेज बाई करंट रेजिस्टेंस क्या होता है, वोल्टेज बाई रेजिस्टेंस इज करंट. तो ये मैक्सिमम एम इंडिकेटिंग हियर मैक्सिमम वैल्यू ऑफ द वोल्टेज. तो हम लिखेंगे आई एम Im sin omega t. तो I is equal to Im sin omega. अब देखिए यहां पे जितनी हमने वोल्टेज दी उतनी हमें करंट मिल गया, मतलब यहां पे कोई ड्रॉप नहीं हुआ. इसका मतलब हम इस ग्राफ से देखें तो ये देखिए वोल्टेज ऐसे करके आ रही है और करंट भी इसी फॉर्म में जा रहा है. लेकिन आप थोड़ा सा देखेंगे कि थोड़ा सा करंट जो है थोड़ा सा करंट नीचे रह गया. ये मैक्सिमम वैल्यू ऑफ द वोल्टेज है, ये वोल्टेज का ग्राफ था ये और ये करंट का ग्राफ है. ये आपके पास ग्राफिकली रिप्रेजेंटेशन है इसका, ग्राफ के थ्रू हमने इसको रिप्रेजेंट किया हुआ है. ठीक है, तो ये इसकी मैक्सिमम वैल्यू हुई वोल्टेज की और ये करंट की मैक्सिमम वैल्यू. थोड़ा सा मतलब चलेंगे दोनों उसी फेज में चलेंगे, ये जैसे वोल्टेज आएगी उस वैसे करंट जाएगा. मीन जब वोल्टेज की मैक्सिमम वैल्यू है तो उसी टाइम करंट की भी मैक्सिमम वैल्यू है, लेकिन ये थोड़ा सा डिफरेंस है क्योंकि हर चीज़ का रेजिस्टेंस होता है. इसलिए हम इसको थोड़ा सा जो करंट का ग्राफ है वो थोड़ा सा नीचे रखते हैं. तो एम इंडिकेटिंग हेयर मैक्सिमम वैल्यू ऑफ द करंट एंड वी एम इंडिकेटिंग मैक्सिमम वैल्यू ऑफ द वोल्टेज. तो जितनी वोल्टेज दी उतना हमें करंट मिल गया, जस्ट थोड़ा सा डिफरेंस उसको हम नेगलेक्ट कर देते हैं. ठीक है, तो वी एम बाई आर इज आई एम. तो ये आपके पास वो चीज़ आ गई. ठीक है, तो यहाँ पे आई एम इंडिकेटिंग आई एम वी एम बाई आर फ्रॉम ओम्स लॉ, फ्रॉम ओम्स लॉ. क्लियर, आप देखिए अब जो हमारे पास द इंस्टेंटेनियस जो आपके पास वेरीज साइनसोइडली एंड हैज़ करस्पॉन्डिंग पॉजिटिव एंड नेगेटिव वैल्यूज ड्यूरिंग ईच साइकिल. आप देखो ये वोल्टेज की पॉजिटिव वैल्यू ही यहाँ पे और यहाँ पे आके इसकी वैल्यू नेगेटिव हो गई. ठीक है, फिर से करंट की पॉजिटिव वैल्यू, फिर इस करंट की नेगेटिव वैल्यू. तो ये अल्टरनेटिवली चेंज करती है. मींस इसका मतलब जो है जो इंस्टेंटेनियस वोल्टेज या करंट जो है करंट है वो साइनसोइडली वेरी करता है और ओवर ए कंप्लीट साइकिल इट्स वैल्यू जीरो. इसका मतलब क्या हुआ, देखिए अगर वोल्टेज और करंट ऐसे करके जा रहे हैं तो एक बार पॉजिटिव और एक बार नेगेटिव तो इसकी वैल्यू एवरेज वैल्यू क्या होनी चाहिए, जीरो, और इसकी वैल्यू जीरो है. उसके बावजूद भी करंट कैसे फ्लो करेगा, मान लो आपके घर में करंट आया तो करंट तो की वे तो एवरेज वैल्यू या टोटल वैल्यू जीरो आ गई, तो करंट आगे गया कैसे. तो करंट देखिए ये करंट इतनी हाई स्पीड में चलता है, इलेक्ट्रॉन का फ्लो इतनी हाई स्पीड में है. ठीक है, तो आप देखिए कि यहाँ जैसे ही ये खत्म होने लगेगा दूसरे इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से आ जाएंगे, मीन्स दूसरा करंट और आ जाएगा, अल्टरनेटिंग करंट और आ जाएगा, इसलिए इसको यहाँ से उठा देगा ये. ठीक है, इस ग्राफ को यहाँ से उठा देगा. तो एक ग्राफ के लिए तो मान सकते हैं कि ऑल ओवर वैल्यू इज जीरो, लेकिन या एवरेज वैल्यू जीरो, लेकिन ऐसा नहीं है इसमें. ठीक है, क्योंकि आप ऐसे आपने पढ़ा हुआ है कि मान लो मैंने यहाँ पे आपका कोई घर में प्लग स्विच है उसको मैंने ऑन किया तो 10 किलोमीटर दूर जाके एक सेकंड में किसी के घर में लाइट चली गई. वो कैसे गई, क्योंकि लाइट की स्पीड कितनी है, 3 × 10⁸ मीटर पर सेकंड. तो उसी तरह से इलेक्ट्रॉन की जो स्पीड है दैट इज अप्रोक्सीमेटली टू द स्पीड ऑफ लाइट. इसलिए हम ऐसा नहीं है उसकी पावर जीरो नहीं होगी. अभी हम इसके बारे में पढ़ेंगे कि इसकी पावर जीरो क्यों नहीं हुई. तो हमने ये चीज़ लिखी अभी कि ओवर ए कंप्लीट साइकिल इट्स वैल्यू जीरो एंड दैट इज एवरेज वैल्यू जीरो, बट इट डज नॉट मीन दैट एवरेज पावर इज जीरो. इसका मतलब ये नहीं है कि करंट की वैल्यू जीरो होगी तो पावर की वैल्यू भी जीरो होगी, ऐसा नहीं है. पहले हम इसका एक फेजर डायग्राम बना लेते हैं यहीं पर. मैं बना इसको मिटा के चलो यहाँ पर रब करके एक मैं इसका फेजर डायग्राम बना देता हूँ. आप देखिए इसका फेजर डायग्राम देखिए, ये हमारा ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन था. इसका फेजर डायग्राम देखिए आप, फेजर डायग्राम. ठीक है, आप देखिए ये आपके पास
वोल्टेज, ठीक है, और आपके पास ये वाला वोल्टेज का ग्राफ था विद रिस्पेक्ट टू टाइम, ठीक है, विद रिस्पेक्ट टू टाइम मीन्स कि थीटा जो आपके पास है, ये ओमेगा टी इसको लिख देते हैं, जो आपके पास था ना ए आई इज इक्वल टू या वी इज इक्वल टू वी नॉट साइन ओमेगा टी, इस ग्राफ से इसको हम वेरी करते हैं, ठीक है। तो देखिए वोल्टेज और जो करंट हैं वो एक ही डायरेक्शन में जा रहे हैं, कैसे, वोल्टेज की वैल्यू ये आई आपके पास और करंट की जो वैल्यू दैट इज ऑल्सो वी नॉट साइन ओमेगा टी, दे बोथ आर इन फेज में है ये, जिस तरफ को वोल्टेज जा रहा है उसी डायरेक्शन में करंट भी जा रहा है। इसका मतलब फेजर डायग्राम से बात करें, फेजर मतलब इज ए रोटेटिंग वेक्टर, ठीक है, रोटेटिंग वेक्टर मीन्स अब देखो यहाँ पे कैसे 360 डिग्री का एंगल बना रही है जो वेव यहाँ से जा रही है, तो इसका मतलब इसको रोटेटिंग वेक्टर बोलते हैं। तो आपके पास जो वोल्टेज है, ठीक है, और जो करंट है वो दोनों एक ही डायरेक्शन में जा रहे हैं, इन फेज जा रहे हैं, तो इसको हम ये जो एंगल लिख सकते हैं यहाँ पे ओमेगा टी, किसका, वोल्टेज का और करंट का, ठीक है, क्लियर। तो आपके पास ये बन गया आपके पास फेजर डायग्राम, ये इसका फेजर डायग्राम आ गया। इसको अगर हम और आगे एक्सप्लेन करें तो यहाँ से देखिए इसका ग्राफ, इसको और आगे हम इसको डिस्कस कर सकते हैं। देखिए अब यहाँ पे मान लो आपके पास ये वोल्टेज है, तो यहाँ पे देखो ग्राफ ये ऐसे जा रहा है ऐसे करके, और करंट का ग्राफ भी यहाँ से शुरू हो रहा है, तो करंट का ग्राफ भी यहाँ से टच करेगा इसको, तो ये मैक्सिमम वैल्यू ऑफ द करंट होगी और मैक्सिमम वैल्यू ऑफ द वोल्टेज होगी। तो इस तरीके से इसका ग्राफ भी हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं, क्लियर। जब मैक्सिमम वैल्यू वोल्टेज की मैक्सिमम वैल्यू होगी उसी टाइम करंट की भी मैक्सिमम वैल्यू होगी, जब वोल्टेज की वैल्यू जीरो हो जाएगी उस टाइम ही करंट की वैल्यू भी जीरो हो जाएगी, क्योंकि दे बोथ आर इन फेज मीन्स देर इज नो फेज डिफरेंस, ठीक है। जैसे फेज डिफरेंस का मतलब कि आपने यहाँ पे ओमेगा टी इज ए फेज डिफरेंस, ओमेगा टी प्लस फाइव कुछ नहीं है, यहाँ पे कोई एंगल नहीं है, ओमेगा यहाँ भी ओमेगा टी है तो उसके प्लस फाइव कुछ नहीं, कोई एंगल नहीं है, इसका मतलब दोनों क्या है, ये फेज में जा रहे हैं। तो इसका ये जो आपके पास ये फेजर डायग्राम था इसका, और इसका ये ग्राफ से इसको मैंने रिप्रेजेंट किया, ठीक है। तो अगर हम एंगल्स की बात करें तो मैं देखो अगर मैं एंगल्स की बात करूं तो ये आपके पास क्या था, वोल्टेज और करंट के बीच में ग्राफ था, तो ये इसकी मैक्सिमम वैल्यू लिखी थी मैंने और इसकी ये मैक्सिमम वैल्यू ऑफ द करंट लिखा था यहाँ पे, ठीक है। तो उसी तरह से ये देखिए ये आपके पास क्या है 90 डिग्री और आपके पास ये 0 डिग्री, ठीक है, और उसके बाद आ गया आपके पास पाई एंगल, उसके बाद यहाँ पे हो गया 2π। तो ये इन फेज जा रहे हैं, मीन्स कि जब ये पाई बाई टू है तो करंट भी पाई बाई टू है। देखो ये मैक्सिमम वैल्यू ऑफ द वोल्टेज और ये मैक्सिमम वैल्यू ऑफ द करंट, ठीक है, ओमेगा टी के साथ इसको हमने वेरी किया हुआ है, थीटा के साथ, एंगल के साथ। तो थीटा क्या है, ओमेगा टी, और ओमेगा क्या आपके पास एंगुलर फ्रिक्वेंसी दैट इज 2π/T या 2π/ या 2π f लिख सकते हैं, 1/T इज फ्रिक्वेंसी, 1/T इज फ्रिक्वेंसी। तो अब देखिए अब आपके पास, तो ये तो इसके बारे में होगा। अब नेक्स्ट देखिए कि इंस्टेंटेनियस पावर डिसिपेट मीन्स करंट की वैल्यू जीरो तो पावर भी क्या जीरो, तो ऐसा नहीं है, ठीक है। तो ये लिखा है मैंने कि व्हाट इट डज नॉट मीन दैट पावर एवरेज पावर इज जीरो। तो पावर का फॉर्मूला आपने पढ़ा हुआ है, पावर की वैल्यू वी आई पढ़ा हुआ आपने, ठीक है, फिर आई स्क्वायर आर फॉर्मूला पढ़ा हुआ है। तो यहाँ पे देखिए पावर की जो फॉर्मूला दैट इज आई स्क्वायर आर, इन केस ऑफ रेजिस्टेंस वी विल राइट आई स्क्वायर आर, देन रेजिस्टेंस इज देयर इन द सर्किट देन वी विल राइट आई स्क्वायर आर। सो आई की वैल्यू आपके पास क्या है, आई इज इक्वल टू आई नॉट साइन ओमेगा टी, और मैंने यहाँ एम लिया तो आप आई नॉट को मैक्सिमम वैल्यू को एम लिख सकते हैं। सो आई इज इक्वल टू आई एम साइन ओमेगा टी, तो इसको स्क्वेयर कर दिया तो आई स्क्वेयर एम साइन स्क्वेयर ओमेगा टी, क्लियर। और इसको रीअरेंज करेंगे तो आई स्क्वेयर एम आर, आर को मैं इस तरफ लेके आ गया साइन स्क्वेयर ओमेगा टी। अब एवरेज वैल्यू निकालेंगे, जैसे हमने करंट के एवरेज वैल्यू निकाली दैट इज जीरो, तो हमने बोला कि अब हम एवरेज पावर ऑफ एसी सर्किट अक्रॉस दिस रजिस्टर फाइंड आउट करेंगे। सो दिस सिंबल इंडिकेट एवरेज, एवरेज पावर का फॉर्मूला लिखा, और ये जो आपका क्वांटिटी है इसके अंदर आई स्क्वायर आर, ठीक है, तो आई स्क्वायर आर का भी ये के लिए हमने एवरेज लिया, इसको हमने इस तरीके से लिख दिया और इसको आई स्क्वायर आर इस तरीके से लिख दिया, ठीक है, ये दो वी की फॉर्म मतलब मैग्नीट्यूड इसका। सो ये लिख दिया हमने, आई की वैल्यू लिख दी आई स्क्वायर एम आर साइन स्क्वायर ओमेगा टी, क्योंकि आई की वैल्यू क्या है, आई एम साइन ओमेगा टी। देखिए आप ये देखिए
हमने v की वैल्यू लिखी थी, ये लिखी है वैल्यू, और i की वैल्यू क्या है, वी एम नॉट, वी नॉट साइन ओमेगा टी। तो मैंने यहाँ पे मैक्सिमम वैल्यू m लिखा, तो आप m लिख सकते हैं इसको, यहाँ पे भी m लिख सकते हैं, m यहाँ भी m लिख सकते हैं, यू कैन राइट m और o। तो इसको मैंने m m लिख दिया, जो क्योंकि क्वेश्चन में m लिख रहा हूँ, तो ये दिस इज m। सो दिस इज द मैक्सिमम वैल्यू वी एम एंड आई एम ऑफ करंट की वैल्यू आएगी आई एम साइन ओमेगा टी, आई एम साइन ओमेगा टी। अब देखिए, तो i की वैल्यू पुट कर दी, आई एम साइन ओमेगा टी, तो बन गया आई स्क्वायर एम साइन ओमेगा टी, और साथ में r है। आप देखिए, एक टर्म आपके पास कॉन्स्टेंट आई स्क्वायर एम r, इट इज टेकन आउटसाइड, और हमें सिर्फ इसका मैग्नीट्यूड लेना है आई साइन स्क्वायर ओमेगा टी। तो इस फॉर्मूले को आप इसकी वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं, साइन स्क्वायर ओमेगा टी। तो एक फॉर्मूला लिखते हैं हम, देखिए इस फॉर्मूले से इसको हम लिख सकते हैं यहाँ पे, मैं इसको रब करने जा रहा हूँ यहाँ से। यू सी द वैल्यू ऑफ, इसकी वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, तो कॉस स्क्वायर थीटा माइनस साइन स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू कॉस टू थीटा, ये फॉर्मूला है। तो इस फॉर्मूले से हम इसकी वैल्यू फाइंड आउट करेंगे साइन स्क्वायर थीटा की, ठीक है, साइन स्क्वायर ओमेगा टी। तो मैं इस फॉर्मूले को अप्लाई करूंगा ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी, ठीक है। तो ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी यूज करके, यूजिंग ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी, तो आपको इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो देखिए क्या बनेगा, ये इसको मैं ओपन कर रहा हूँ, वन माइनस साइन स्क्वायर थीटा, कॉस स्क्वायर थीटा को क्या लिखा मैंने, वन माइनस साइन स्क्वायर थीटा। क्यों लिखा, क्योंकि कॉस स्क्वायर थीटा प्लस साइन स्क्वायर थीटा वन के बराबर है, तो कॉस स्क्वायर थीटा क्या आएगा, वन माइनस साइन स्क्वायर थीटा। तो मैंने यहाँ पे वन माइनस साइन स्क्वायर थीटा माइनस साइन स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू कॉस ऑफ टू थीटा, क्लियर। तो ये बन गया आपके पास वन माइनस टू साइन स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू कॉस ऑफ टू थीटा। तो आपको फाइंड आउट करनी है इसकी वैल्यू, तो माइनस टू साइन स्क्वायर थीटा ऐसे रहने दिया और उसको उस तरफ लेके गए, कॉस ऑफ टू थीटा माइनस वन हो गया ये, क्लियर। आप देखिए, आपको ये वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो साइन स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू कॉस ऑफ टू थीटा माइनस वन डिवाइडेड बाई वन बाई टू, और साथ में माइनस। अब माइनस उस साइन में उस तरफ ले गया, तो आपके पास बचा साइन स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू वन माइनस कॉस टू थीटा बाई टू। इसको रीअरेंज करके लिखा तो क्या लिख सकते हैं हम, साइन स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू वन बाई टू वन माइनस कॉस टू थीटा। ये देखिए अब आप इसमें क्या लिखा हुआ है, देखिए ये देखिए आप, साइन स्क्वायर थीटा की वैल्यू वन बाई टू वन माइनस कॉस टू थीटा। तो ये देखिए वैल्यू लिखी हुई है, साइन स्क्वायर ओमेगा टी इज इक्वल टू वन बाई टू वन माइनस कॉस टू थीटा ओमेगा टी। तो थीटा की जगह यहाँ पे क्या है, ओमेगा टी, थीटा इज व्हाट, ओमेगा टी, क्लियर। सो यहाँ पे कोस टू थीटा है, तो यहाँ पे है कोस टू ओमेगा टी, तो ये थीटा के बराबर है, तो ये इसलिए आपके पास ये वैल्यू आ गई। अब साइन स्क्वायर ओमेगा टी इज इक्वल टू वन बाई टू आपने बाहर ले लिया, बाहर ऑलरेडी है ये, ठीक है। तो इसका मैग्नीट्यूड लेंगे, तो वन माइनस कोस टू इसका मैग्नीट्यूड ले लिया, जो कॉन्स्टेंट टर्म है उसको बाहर ले लिया, बाकी का मैग्नीट्यूड ले लिया। देखिए, तो वन बाई टू बाहर है, इसका बड़ा ब्रैकेट लगा के वन माइनस इसका हमने मैग्नीट्यूड ले लिया, एंड सिंस कोस टू थीटा की वैल्यू जो आपके पास दैट इज जीरो, कोस टू थीटा की जो वैल्यू है दैट इज जीरो। इसका जो आप इसको जब इंटीग्रेट करेंगे, तो इसकी वैल्यू ओवर ए कंप्लीट साइकिल दैट विल बी जीरो, ठीक है। इसको आप कर सकते हैं फॉर्मूला लगा के, ठीक है, एफ टी जीरो टू टी एफ टी डी टी दैट इज इक्वल टू जीरो, तो इसकी वैल्यू जीरो आएगी। तो आपको यहाँ पे इसको सोल्व करने की जरूरत नहीं है, आप इसको डायरेक्ट वैल्यू इसकी लिख सकते हैं, ठीक है। एंड सी दिस पिक्चर, तो साइंस के ओमेगा टी की वैल्यू क्या आ गया, अब आपके पास वन बाई टू बचा सिर्फ, बाकी ये सारी टर्म जीरो हो गया, आपके पास वन बाई टू बचा यहाँ पे। इसका मतलब साइंस जो एवरेज पावर आ गई दैट इज इक्वल टू वन बाई, देखो इसकी वैल्यू मैंने फाइंड आउट कर लिया, तो क्या बना आपके पास, वन बाई टू आई स्क्वायर एम इंटू आर, ये वैल्यू होगी वन बाई टू, और आई स्क्वायर एम इंटू आर, ये देखिए सारी की सारी वैल्यू। इसका मतलब एवरेज वैल्यू ओवर ए कंप्लीट साइकिल ऑफ द एवरेज पावर दैट इज नॉट जीरो, दैट इज इक्वल टू वन बाई टू आई स्क्वायर मैक्सिमम वैल्यू ऑफ द स्क्वायर ऑफ मैक्सिमम वैल्यू इंटू आर, मैक्सिमम वैल्यू ऑफ द करंट इंटू आर। तो आई स्क्वायर आर, अब पहले पावर की वैल्यू आई स्क्वायर आर है, लेकिन ए सी की फॉर्म में आपको क्या मिला, ये वन बाई टू आई स्क्वायर एम आई स्क्वायर आर, ये वैल्यू आपको याद रखनी है, ठीक है। टू एक्सप्रेस ए सी पावर इन द सेम फॉर्म एज द डी सी पावर, अगर हमने जिस तरीके से डी सी पावर को एक्सप्लेन किया उसी तरह से ए सी पावर को एक्सप्लेन करें, तो वी नीड सम स्पेशल वैल्यू, ठीक है। एज स्पेशल वैल्यू ऑफ करंट इज डिफाइंड एज इज कॉल्ड रूट मीन स्क्वायर वैल्यू ऑफ द करंट,
रूट मीन स्क्वायर वैल्यू ऑफ द करंट। तो रूट मीन्स क्या, देखिए करंट का मीन लिया हमने, रूट मीन स्क्वायर, ठीक है। तो आपके पास अगर हम ये फॉर्मूला अप्लाई करें, सो इफ यू विल अप्लाई द फॉर्मूला, दिस फॉर्मूला दैट इज इफेक्टिव वैल्यू दैट इज इक्वल टू रूट मीन स्क्वायर वैल्यू, इफेक्टिव वैल्यू दैट इज इक्वल टू रूट मीन स्क्वायर वैल्यू। तो ये फॉर्मूला आपको याद रखना है, 1/T 0 to t मीन्स 0 to t का मतलब क्या हुआ कि ये कंप्लीट साइकिल जो साइनोसॉइडल वेव है उसका कंप्लीट साइकिल ओवर ए टाइम पीरियड ऑफ टी, टी बाई टू भी कर सकते हैं आप टी, लेकिन यहाँ पे फॉर्मूले में आपको 0 to t के लिए फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो 0 to t आई स्क्वेयर dt, ठीक है। इसको जब करेंगे तो इट मीन्स मीन ऑफ द स्क्वेयर ऑफ द इंस्टेंटेनियस वैल्यू ऑफ AC ओवर वन कंप्लीट साइकिल। दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये फॉर्मूला आपको याद रखना है। तो उसके बाद जो वैल्यू आएगी आपके पास दैट इज इक्वल टू 1/2 आई स्क्वेयर आई एम स्क्वेयर, ठीक है। बाहर क्या इसका रूट है, ये देखिए इस रूट का ये वैल्यू, इसको सोल्व करने के बाद आपके पास, पर आपने डायरेक्ट फॉर्मूला अप्लाई करना और ये वैल्यू लिख देनी यहाँ पे, ठीक है। सो आपके पास क्या आ गया, अब ये रूट से स्क्वायर कट गया तो आपके पास आई एम बचा और रूट टू है, तो ये रूट टू नीचे आ गया। अब रूट टू का मतलब कि आपको 1/√2 को कैसे लिख सकते हैं, 1/1.414 से डिवाइड करेंगे तो आपके पास वैल्यू होगी 0.707 IM। मीन्स जो आपके पास रूट मीन स्क्वायर वैल्यू या एवरेज वैल्यू दैट इज इक्वल टू 0.707 इंटू IM। मीन्स ए बना आपके पास रूट मीन स्क्वायर वैल्यू या मैक्सिमम वैल्यू ऑफ द जो करंट, जो रूट मीन स्क्वायर वैल्यू है या एवरेज वैल्यू है आपके पास दैट इज इक्वल टू, ठीक है, दैट इज इक्वल टू IM अपॉन रूट टू, 1/√2 टाइम ऑफ मैक्सिमम वैल्यू ऑफ द करंट। जो रूट मीन स्क्वायर वैल्यू आई मीन्स हमने क्या बोला यहाँ पे कि जो अगर आपको AC पावर को एक्सप्रेस करना है एज द DC पावर दैट इज I स्क्वायर R, तो आपको करंट की मैक्सिमम वैल्यू फाइंड आउट करना पड़ेगी दैट इज इक्वल टू 0.707 इंटू मैक्सिमम वैल्यू ऑफ द करंट, उससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा अगर आपको रूट मीन स्क्वायर वैल्यू पूछें तो, ठीक है। तो आपको ये फॉर्मूला याद रखना है, इसमें आई नोट भी लिखा है कुछ बुक्स में, IM भी लिख सकते हैं मैक्सिमम वैल्यू को, ठीक है। तो अगर आपको मैक्सिमम वैल्यू पूछें तो आप रूट मीन स्क्वायर वैल्यू दी होगी उसको रूट टू से मल्टीप्लाई कर दो। तो सिमिलरली वी डिफाइन द रूट मीन स्क्वायर वोल्टेज और इफेक्टिव वैल्यू ऑफ वोल्टेज, हम ऐसे ही जैसे इसकी वैल्यू फाइंड आउट की वैसे ही वोल्टेज की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। इसका मतलब अगर हमने करंट की वैल्यू लिखी, रूट मीन स्क्वायर वैल्यू ऑफ द करंट अगर हमने लिखा दैट इज I 1/√2 टाइम्स मैक्सिमम वैल्यू ऑफ द करंट, तो सिमिलरली वी कैन राइट द VM/√2 मीन्स, क्योंकि वोल्टेज और करंट जो थे वो सेम फेज में थे, दे वर मूविंग लाइक साइनोसॉइडल वेव एंड दे वर मूविंग इन ए सेम फेज, देर वॉज नो एनी फेज डिफरेंस, ठीक है। तो आपके पास ये वैल्यू आ गई, इसका मतलब हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं VM/√2 इज इक्वल टू IM/√2 इंटू R, क्योंकि वोल्टेज किसके बराबर है IR, सो I आपके पास ये वैल्यू आ गई और R आपके पास ये है, ठीक है। तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं कि दैट इज V इज इक्वल टू IR। सो दिस रिलेशन V इज इक्वल टू IR गिव्स द रिलेशन बिटवीन AC करंट एंड AC वोल्टेज एंड इज सिमिलर टू दैट इन द DC केस। This shows the advantage of introducing the concept of RMS value.